जय जगन्नाथ, वेलकम बैक टू माय चैनल राइड ओडिशा। तो आज आमर राइड जीवाटा 152 किलोमीटर, आसवाटा भी सही 152 किलोमीटर मैंने आम घर पाखर रोटा कि जावासी आम 300 किलोमीटर क्रॉस कर। आज बाइक राइड हो पारे बहुत खरा बाहर। तो कार आमर शुभम, चिकू, चिंटू एंड राकू आम 5 जन जाऊँ नयागढ़ सिमिली झर वाटरफॉल। तो चलो देखिए कार रे सेटिंग कराई सब शूटिंग टोटाल सब कार रे हो। चलो जीवा नयागढ़ सिमिली झर वाटरफॉल। जंकिया जंकिया आम एटू राइट साइड कटिक जा भितर को रही आमर आखु रस टे पीवा। बढ़िया लगता है। केते टका 10 टका भाई आखु रस केते टका 15 टका। एरिया पहुँची जाए गोटे सिमिली झर पाखापाखि 20 किलोमीटर भाया अच्छे पहुँच जाइए। ये जगह गोटे रही बढ़िया भ्यूटा ये अच्छी। चलो देखिए भ्यूटा केमती कौन रोचे। फाइनाली आम आज पहुँची जाइए सिमिली झर वाटरफॉल पाखे। एपटे आप देखिपे ये तार हूँ छोट वाटरफॉल गोटे ये छोटिया वाटरफॉल बड़ वाटरफॉल ऊपर रोचे। तो यहाँ तार रास्ता एपन भी ठीक ठाक से होनी। तो ये बहुत छोट छोट दुकान सब गाँव रू आसिक खाइबा स्नैक्स पैक आइटम जगह आप देखिपे नुआ काम कंस्ट्रक्शन काम चली गोटे भल रूप या बनवाई। सिमिली झर वाटरफॉल गोटे सिक्रेट वाटरफॉल रोचे आम ओडिशार नयागढ़ डिस्ट्रिक्ट सिक्रेट वाटरफॉल।
तो चलते आम ऊपर को जावा देखिए यार व्यू केमती रोचे झरणा। को आमको जावा पड़ो तार मेन वाटरफॉल पाखक रास्ता भी आज पर्यंत है ठीक ठाक। तो चलन जा ऊपर को। ऊपर को आम जा रास्ताटा बोधे यपटे अच्छी। तो चलन देखिए आहरी तार ऊपर को जा। चलतु आ ऊपर को आहरी जा आम ये देखते आमर ये आम आज फेरी जाते लंच करा ऊपर को आहरी रास्ता अच्छी पूरा जंगल भितर को पहाड़ ऊपर को चलन देखिया जा। ऊपर को आहरी रास्ता अच्छे ऊपर जा चलन जा ऊपर को। झरटा यपटे आहरी ऊपर को अच्छी तार से चलन जा ऊपर को। पहुँचा हो गला आम मेन वाटरफॉल जगह आमको मेन वाटरफॉल देखा चलता आउट ऊपर देखा हो मेन झरनाटा। तो सही पाखक आम जा देखा भ्यूटा केमती पानी से
भितर देकी आपण ऊपर से जाए जापर ये झरना पानी पूरा सेमती आऊँच ऊपर झरी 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 आऊँच यहाँ तार मेन ये ऊपर को रास्ता ना ऊपर को आहरी जावाक रास्ता ना ऊपर सब जंगल आज आम भिडियो को ये एंड करवा सिमिली झर आमर ब्लॉग ये एंड करवा देन पुणी देखा गोटे नेक्स्ट वीडियो रे नेक्स्ट जगार तो चलतु आज ये जय जगन्नाथ भले रुहतु खुशी रुहतु तो ये तले कि अंडर वाटर शॉट नवा ट्राए करिया एक्शन कि अंडर